तो पूछा ना अपने कमीने पुत्र से कि इसने मुझसे शादी के वादे किए थे कि नहीं। वो तो मैंने आसपास के 6-7 गांव की 10-12 लड़कियों से भी किए थे। शादी एक से की जाती है, वो मैंने कर ली। और छोड़ मेरी जान, तो ऐसे नहीं छोड़ूंगी तेरी जान। शोर मचाऊंगी, सबको बता दूंगी जाके। पागल ना बन, हद मेरे अपनी कुड़ी साथ है तू, शोर मचाएगी तो उसका क्या जाना है। तू बदनाम हो जाएगी, तेरा तमाशा लग जाएगा। इसने तो तेरे साथ कभी ब्याह नहीं करना, पर तू बदनाम हो गई ना तो तेरा ब्याह कभी नहीं होगा। पागल ना बन तू। और तू अकबरी को तेरे चक्कर का पता लग गया ना तो वो तेरा हशर कर देगी, समझ आई है? पता है उसे, आई थी मेरे पास तड़ियां लगाने, लेकिन मैंने भी बेइज्जती करके वापस भेज दिया उसे। है ले, उम्मीद तो नहीं थी, पर अकबरी इतनी समझदार निकली। अपने शोर के करतूत पता होने के बावजूद उसने सारे घर के सामने नहीं खोले। देख पुत्र, मुझे अपनी नूह से जितनी मर्जी शिकायतें हो, पर इस मौके पे ना उसने बड़ी समझदारी का सबूत दिया। अब तू भी अकल को हाथ मोर, एक अच्छा शोर बन, उसकी कदर कर। अगर मुझे अपने पुत्र के दाएं बाएं आस पास कभी नजर आ गई ना, हशर कर दूंगी। सारी जिंदगी जो मैं कर नहीं सकी ना बतूल के साथ, वो तेरे साथ करूंगी। दफा मर नीचे, चल। तो ये वजह एक परी के खोए खोए रहने और उदासी की, जान गई थी मेरे और शब्बू के बारे में। ये बात मैंने तुमसे कितनी बार पहले की हो कि पहले ये लफ्ज कितने खोखले और बेजान थे, लेकिन आज इन लफ्जों में मेरी रूह बोल रही है। मैंने तो कभी आपसे ये लफ्ज नहीं कहे, ना दिल से और ना ही जुबान से। मगर साबित तो कर दिया। आज मैं तुमसे कुछ इतराफ करना चाहता हूँ। मैंने तुमसे शादी मतलब के लिए की थी। मैंने भी। मैंने तुमसे मोहब्बत नहीं की थी, मैं तुम्हें यूज कर रहा था। मैं भी। मैंने तुमसे मोहब्बत के जितने भी झूठ बोले, जितना भी दिखावा किया, सिर्फ तुम्हें शीशे में उतारने के लिए था। लेकिन अब मैं आपसे उतनी ही मोहब्बत करती जितनी आप मुझसे करते। तो फिर अब तो गुंजाइश ही नहीं कि हम उन झूठों और दिखावों के लिए एक दूसरे को वजह बताएं। तो नहीं पूछते, उन्हें तो सिर्फ दफन करते। हम मोहब्बतों को अधूरा नहीं छोड़ते, गहरा करते हैं।